हेलो दोस्तों, नमस्कार। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल राजदो इलेक्ट्रॉनिक टेक्निकल में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को एसटी के जो है 4392 स्टूडियो एम्पलीफायर की आईसी में रिपेयर करके आप लोग को दिखाऊंगा। तो दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं जो ये है जो 24 वोल्ट से चलता है ये एसटी के। और दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं इसका फ्रंट का इंटरफेस इस तरीके का है। और दोस्तों, इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही है, एक चैनल में इसमें आईसी में दिक्कत बता रहा है जो कि आवाज़ सही नहीं आती है। तो दोस्तों, इस आईसी में प्रॉब्लम है। तो आईसी आज इसको मैं रिपेयर करके आप लोग को दिखाऊंगा, जो कि आप लोग देख सकते हैं एसटी के 4392 आईसी है। तो दोस्तों, आप चाहे 4141 आईसी हो या 4392 आईसी हो, ये सब रिपेयर हो जाती है आसानी से। तो दोस्तों, इसको रिपेयर करने का थोड़ा सा प्रक्रिया जो है हार्ड होता है। तो दोस्तों, आप लोग रिपेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं आप लोग को चेक करा देता हूँ पहले कि आईसी में प्रॉब्लम क्या आ रही है। तो दोस्तों, पहले ये देखिए, मैं इसमें जो है दोस्तों ये इसमें स्पीकर का कनेक्शन लगाते हैं। और दोस्तों, वीडियो आप लोग को अच्छी लगी तो इसको लाइक करना, सब्सक्राइब करना और कमेंट करना। तो दोस्तों, इसको मैंने लगा दिया स्पीकर में और किस में फॉल्ट है। तो दोस्तों, इसको ऑन करते हैं। इसमें मैंने 24 वोल्ट दे दिया है। तो दोस्तों, इसमें 24 वोल्ट दे दिया है और इसको अभी हम चेक करेंगे। तो इसमें हम यूएसबी लगाते हैं। देखिए दोस्तों, यूएसबी लगाकर अभी दोस्तों इस तरीके से आवाज़ आ रही है इसमें। और हम दूसरा चैनल को देखते हैं और पहले अब इसको हम निकाल लेते हैं। देखिए दोस्तों, इसको निकाल देते हैं और दूसरे चैनल को हम देखते हैं, ये वाला, क्योंकि एक चैनल में आउटपुट सही नहीं आ रहा। और मैं बड़े स्पीकर भी चेक करा देता हूँ, बट दोस्तों वो थोड़ा सा नीचे स्पीकर रखा हुआ है, उसमें थोड़ा सा दिक्कत होता है क्योंकि वो दिखता नहीं है। आप लोग को दिखाना पड़ेगा थोड़ा सा उस अलग तरीके से। अब देखिए, इसको हम लगाते हैं दोस्तों। इसमें दोस्तों क्लियर है और दोस्तों इसमें जो है इस चैनल में स्पीकर का आउटपुट सही नहीं आ रहा। तो दोस्तों, इसको अब हम जैसे कि कहीं और लगाकर अभी हम आप लोग को दिखाते हैं आउटपुट इसका कैसे आता है। तो दोस्तों, हमारा दूसरी जगह स्पीकर लगा हुआ, उसको हम चला के दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, इसको हम निकाल देते हैं। तो देखिए दोस्तों, स्पीकर चल रहा है, इसमें आवाज़ कैसी आ रही है वो मैं आप लोग को दिखा। देखिए दोस्तों, आईसी में ये फॉल्ट है। स्पीकर मैंने नीचे लगा रखा है, बट इसमें आईसी में फॉल्ट है। तो दोस्तों, अब हम इसको खोलते हैं और उसके बाद आप लोग को चेक कराते हैं आईसी में क्या फॉल्ट है और क्यों ऐसा आ रहा है। और यही स्पीकर अभी आप देखना कितना प्रॉपर तरीके से चलेगा। दोस्तों, पहले हम सेट को बंद कर देते हैं क्योंकि यह 24 वोल्ट से ऑपरेट है, तो इसके वजह से दिक्कत आ सकती है दोस्तों, क्योंकि शॉर्ट होता है तो बहुत तगड़ा दिक्कत करता है। तो दोस्तों, इसको हमें इस तरीके से खोल देना है फटाफट। और आईसी को रिपेयर करना आसान है दोस्तों इसमें, बट क्या है दोस्तों, आना चाहिए रिपेयर करने के लिए। तो दोस्तों, इसको आसानी से इस तरीके से जो है हमें खोल देना है। और इसको क्या करना है दोस्तों, इसको ओपन करना है, आईसी को खोलना है। तो दोस्तों, आईसी को कैसे खोलना है ये चीज़ मैं आप लोग को बताता हूँ। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे साइड में जो है एक वो लगा है, जैसे यहाँ पे ऐसे करेंगे ये आईसी ओपन हो जाएगी। और इस आईसी को आसानी से इस तरीके से ओपन करना है। देखिए दोस्तों, ये आईसी ओपन हो गई है इस तरीके से। इसको हल्का सा ऐसे टेढ़ा कर सकते हैं और आईसी को आप प्रॉपर तरीके से देखिए। और मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ जो कि आप लोग को दिखे। देखिए दोस्तों, अब इसमें क्या दिक्कत है ये चीज़ हमें देखना है। देखिए दोस्तों, इसमें वायर लगा हुआ है, जो कि ये वायर हमें सब में चेक करना है, एक एक पॉइंट में सब में चेक करना है। किसी में ये वायर टूटा तो नहीं है, इस तरीके से आसानी से चेक करना है। शॉर्ट नहीं होना चाहिए दोस्तों, क्योंकि हम सेट वैसे बंद कर रखे हैं, दिक्कत नहीं होगी, पर ऐसे चेक करना है, आसानी से इसको चेक करना है। इसको भी चेक करना है, इसको भी चेक करना है और इसको भी चेक करना है। देखिए दोस्तों, एक स्पीकर पे एक लगा रहता है और एक पे एक लगा रहता है। और दोस्तों, इसमें देखिए ये वायर, ज़रा ध्यान से देखिए दोस्तों, ये वायर थोड़ा सा इसमें कंपाउंड लगा है तो इसकी वजह से हाथ में लग जा रहा है। ये वायर देखिए दोस्तों, ये वायर पूरा टूटा हुआ है। तो इस वायर को हमें इसमें सोल्ड करना है यहाँ पे। अब इसको दोस्तों हमें इसको सोल्डिंग करना है। इसको सोल्डिंग कैसे करना है वो मैं आप लोग को दिखाता हूँ। अब देखिए दोस्तों,
ये लग गया है। बट दोस्तों इसके यहाँ पे शॉर्ट नहीं होना चाहिए, जो कि आप लोग दिख रहा है ये हियरसिंग है, हियरसिंग में शॉर्ट नहीं होना चाहिए। और आईसी में ये हमने इसको पॉइंट को लगा दिया, जो कि मैं आप लोग को थोड़ा सा दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखिए दोस्तों, क्लियर मैं करता हूँ 1 मिनट, जो कि आप लोग को दिखे। देखिए दोस्तों, मैंने इसको लगा दिया बहुत आसानी से, और ये शॉर्ट नहीं है, ये शॉर्ट नहीं है दोस्तों। अगर ये शॉर्ट होगा तो फिर दिक्कत करेगा, और इसको आसानी से इस तरीके से हमें देखना है, इस तरीके से। ये शॉर्ट नहीं होना चाहिए। ये देखिए दोस्तों, ये इस तरीके से कर देना है, और ये शॉर्ट नहीं है दोस्तों, जो कि आप लोग देख सकते हैं, आप लोग को दिख रहा होगा। और अब ये आईसी प्रॉपर एकदम ओके चलेगी। अब हम इसको दोबारा से चला के दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, दोबारा से हम ऑन करते हैं, ऑन कर दिया है दोस्तों। अब देखिए दोस्तों, इसी के साउंड को अभी चलाएंगे। देखिए दोस्तों, अब देखिए दोस्तों, पहले इसमें प्रॉब्लम थी, पहले इसमें साउंड सही नहीं आ रहा था, और अब ये सही आने लगा। और दोस्तों इस तरीके से आप लोग रिपेयर कर सकते हैं। और दोस्तों अब हम सेट को बंद करते हैं, और दोबारा से इसको आईसी को हम फिट कर देते हैं। देखिए दोस्तों, अब इस आईसी को बहुत आसानी से फिट करना है, क्योंकि इसमें जो है, अगर इसका जो है वो पिन पे अगर टच हो जाएगा तो दोस्तों दिक्कत हो जाएगी, आईसी फिर भी ये शॉर्ट हो सकता है। ये शॉर्ट नहीं होना चाहिए। देखिए दोस्तों, इस तरीके से हमें टाइट कर देना है, यहाँ पे इसमें इस तरीके से फिक्स कर देना है। फिक्स करने के बाद इसको देखिए दोस्तों, अब हम चालू कर रखे हैं सेट को। देखिए दोस्तों, इस पे दोस्तों आप लोग जो है 12 इंची तक चला सकते हैं, 10 इंची तक चला सकते हैं। और दोस्तों ये 100 वाट की जो है आईसी होती है, एक चैनल पे 50 वाट, एक चैनल पे। और दोस्तों ये स्टूडियो आईसी है, तो दोस्तों ये 24 वोल्ट से ऑपरेट होता है, जो कि इसमें 24 वोल्ट लिखा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। तो दोस्तों आप लोग इस तरीके से रिपेयर कर सकते हैं आसानी से आईसी को। और हमारे पास और भी आईसी रिपेयरिंग करने के लिए रखा हुआ है, जो कि इसको भी हम रिपेयरिंग करेंगे तो दोस्तों नेक्स्ट टाइम में। और दोस्तों आप लोग इस तरीके से आसानी से रिपेयर कर सकते हो जो दोस्तों EST के आईसी। तो दोस्तों आप लोगों को वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों आप वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करना, सब्सक्राइब करना और कमेंट करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।